350 से ज्यादा मस्जिदें, मदरसे, मज़ारे, कब्रिस्तान और ईदगाह। अब नहीं छुपेगा कोई भी, सबका लाइव एक्शन देखिए। जैसे सीमा पर सेना ने दुश्मनों पर बरसाई मिसाइलें, वैसे ही सीएम योगी ने घर के गद्दारों पर बरसाया बुलडोजर। ऐसा आग उगलता एक्शन आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। सवाल ये नहीं कि कार्रवाई क्यों हुई, सवाल ये है कि अब तक क्यों नहीं हुई। यूपी में कानून वही चलता है, जो योगी कहें वही कायदा है, और जब योगी ठान ले तो इंतजार नहीं, इनकलाब होता है। पाकिस्तान पर सेना की कार्रवाई से पूरा देश वाकिफ है। सीमा पर जाकर दुश्मनों के ठिकानों को तबाह करना